अरे यार हमें ऐसा वैसा छक्का ना है, बस हम ऑर्केस्ट्रा में डांस करेला। देखिए दोस्तों, ये हिजड़े का आवाज था, अब मैं लेडीज का आवाज निकाल रहा हूँ। हेलो हाय, कैसे हैं आप लोग? ये आवाज आप लोग को कैसा लगा बताइए कमेंट करके। तो देखिए दोस्तों, मैं अब निकालने जा रहा हूँ बुढ़े का आवाज। आप लोगों को कैसा लगेगा ये भी कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मार बढ़नी के पता नहीं बुढ़िया के ने गलबिया की से तो लौकते नहीं के, कम से कम संग हमारो है के चाहिए ओकरा न। यदि आप लोग के आवाज अच्छा लगी तो कमेंट करके जरूर हमरा के बताए कौन है तीनों आवाज में अच्छा लागल आप लोग के। देखिए अब बूढ़ी का आवाज मैं बोलने जा रहा हूँ। हम तो बूढ़वा से परेशान हो गए बनी। हम बकरी चरा के खेत देखी के बुढ़ऊ के देखी।